अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हमारे पास मोबाइल आया ओप्पो का ओप्पो A37, जिसको मसला ये है कि चार्जिंग पे लगाते हैं तो चार्जिंग एरर ऑप्शन देता है। ये आपको अभी नज़र आ जाएगा, ये देखें चार्जिंग एरर का ऑप्शन आ रहा है। तो ये कस्टमर ने मुझे बताया कि ये मोबाइल गिरने की वजह से ऐसे हुआ है। मोबाइल गिरा था, गिरने के बाद चार्ज नहीं हो रहा। तो सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करके इसको देखते हैं कि क्या मसला है। ये हो गया मोबाइल हमारा ओपन। दोस्तों सबसे पहले आपने करना ये है कि बैटरी के जो पॉइंट है, बैटरी का जैक जो है, ये आपने उतार के इसको अच्छी तरह वॉश कर लेना है। आपने ब्रश पे MBC लगा लेनी है। मोबाइल क्लीनर, मोबाइल मदरबोर्ड जो क्लीनर होता है ना, वो MBC लगा के अच्छी तरह इसको साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद आपने उसी तरह इसको जैक को वापस लगा देना है। बैटरी वाला जैक जो है बोर्ड पे लगा देना है। लगा के आप फिर ट्राई करें। अगर चार्ज होता है तो ठीक है, अगर नहीं होता तो फिर हम रिपेयर की तरफ जाएंगे। ये मैं चार्ज लगा देता हूँ। ये देखें दोस्तों, चार्जिंग ऑप्शन तो शो हो गया। ये देखें दोस्तों, मोबाइल हमारा चार्ज होने लग गया है। तो इसका गिरने की वजह से बैटरी का जैक जो है वो उतर गया था थोड़ा सा, जिसकी वजह से चार्जिंग एरर आ रहा था। दोस्तों अगर आपका वॉश करने के बाद भी मोबाइल ठीक ना हो, चार्ज ना करे, तो आप लोगों ने करना ये है कि ये जो है इधर से आपने जंपर उठाना है और इस जगह पे लगा देना है। बस इतना सा आपने काम करना है। आपको तस्वीर में नज़र आ रहा होगा। बस इधर से एक जंपर उठा के आपने इधर लगा देना है, ठीक है। बस इतना सा काम है। ये देखें, कुछ इस तरीके से आपने लगा देना है। बस इतना सा आपका काम है। ये जंपर करें तो आपका मोबाइल इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब लाजमी करें और एक प्यारा सा कमेंट भी करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।